उल्लू को एक बुद्धिमान पक्षी माना जाता है। प्राचीन यूनानियों के अनुसार ऐसा माना जाता है कि इनकी बुद्धि की देवी एथेन उल्लू का रूप लेकर पृथ्वी पर आई है। भारतीय पौराणिक कथाओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि उल्लू धन की देवी लक्ष्मी का वाहन है, इसलिए यह एक बुद्धिमान पक्षी है। उल्लू एक प्रकार का पक्षी है जिसकी आंखें बड्ढी और गोल होती हैं। यह पक्षी रात के अंदर में भी बिल्कुल स्पष्ट रूप से देख पाता